हेलो गाइस, वेलकम बैक टू इंग्लिश लिटरेचर क्लासेस. टुडे आवर टॉपिक इज़ रॉबर्ट ब्रिस एज ए पोइट. ओके, रॉबर्ट ब्रिस एज ए पोइट. इवेल्यूएट रॉबर्ट ब्रिस एज ए सिंबॉलिक पोइट. अकाउंट्स फॉर रॉबर्ट ब्रिस एज ए पोइट. ओके, सो विदाउट वेस्टिंग मच टाइम वी शुड स्टार्ट दिस वीडियो ऑन दिस टॉपिक, रॉबर्ट ब्रिस एज ए पोइट. ओके, रॉबर्ट ब्रिस ए ब्रिटिश पोएट. रॉबर्ट ब्रिस एक ब्रिटिश पोएट हैं, एक ब्रिटिश कवि हैं. रिमेन पोएट लॉरियट फ्रॉम 1913 टू 1930. ओके, इट इज एन आयरोनिक एंड इंटरेस्टिंग fact that he was a well known doctor but now he is known as a poet. interesting सबसे दिलचस्प हकीकत यह है, जो सत्य है वो ये है कि वो एक डॉक्टर थे, मतलब एक डॉक्टर बहुत ही अच्छे जाने पहचाने डॉक्टर के नाम से ही वो जाने जाते थे, लेकिन अब वो केवल एक कवि के नाम से ही जाने जाते हैं. कौन? रॉबर्ट ब्रिस. ओके, ही रॉट लिरिक्स इन, उन्होंने कुछ लिरिक्स भी लिखी इन, जैसे द ग्रोथ ऑफ लव. ओके, सोनेट्स इन एरर्स एंड साइक नैरेटिव पोएम्स इन 12 मेजर्स पोएम इन शॉर्टर पोएम्स एंड न्यू पोएम्स. ओके, सो दीज आर द ऑल पॉइंट्स ऑफ रॉबर्ट ब्रिस एज ए पोइट. ओके, नंबर वन पॉइंट है ए सिंबॉलिक पोइट, ए पोइट ऑफ हाई इमेजिनेशन, ए पोइट ऑफ आयरोनिक रियलिटी, ए पोइटिक आर्टिस्टिक एंड कंक्लूजन. ओके, तो नंबर वन ए सिंबॉलिक पोइट. रॉबर्ट ब्रिस नाइटिंगेल्स इज ए फेमस पोयम ऑफ सिंबॉलिक नेचर. इन नाइटिंगेल्स ही यूजेस सिंबोलिज्म इन ए मास्टरली मैनर. दैट नाइटिंगेल इज ए स्वीट सिंगिंग बर्ड. नाइटिंगेल बुलबुल जो होती है, बुलबुल बहुत ही मधुर गीत गाती है. दैट इज अ सिंबल ऑफ ए पोएट हु कंपोजेस स्वीट पोएम्स. ही ड्रॉज लिवली वर्ड पिक्चर ऑफ ब्यूटिफुल प्लेस. मोस्टली पीपल थिंक ही लीड्स ए वेरी हैप्पी लाइफ, बट इन रियलिटी ही इज ए पुअर मैन हु स्पेंड हिज डेज इन ग्रेट मिजरी. ओके, द पोएम इज रिच इन द एलिमेंट्स ऑफ आयरनी ऑल्सो. द क्वेश्चंस that are raised by the poet in the opening lines are in fact raised by common people and answered by the poet. Okay, number second point hai a poet of high imagination. Okay, Robert Bris is a poet of high imagination. In nightingales he imagined that nightingales live in a perfect world. In the perfect world, mountains, beautiful stream are full of water. रॉबर्ट ब्रिस जो है वो उच्च कल्पना के कवि हैं. नाइटिंगेल्स में ही इमेजिन वो ये कल्पना करते हैं दैट नाइटिंगेल लिव इन ए परफेक्ट वर्ल्ड, कि नाइटिंगेल एक बहुत ही परफेक्ट वर्ल्ड में रहती है.
मतलब एक ऐसे संसार में जो पूरी तरह से पूर्ण है, इन दैट परफेक्ट वर्ल्ड, और इस परफेक्ट वर्ल्ड में कुछ माउंटेन पर्वत हैं, ब्यूटीफुल एंड स्ट्रीम्स आर फुल ऑफ वाटर, कुछ सुंदर नदियां हैं, पानी के झरने वगैरह भी हैं, आर फुल ऑफ वाटर, पानी से भरे हुए हैं, दे आर क्लीन वाटर, और इनका ये साफ पानी जो है लुक्स ब्राइट, बहुत ही चमकीला दिखाई देता है। इन दैट परफेक्ट वर्ल्ड वैली फुल ऑफ टेस्टफुल फ्रूट, कुछ घाटियां हैं जो फलों से लदी हुई हैं, स्वाद वाले मतलब स्वाद से भरे हुए फलों से लदी हुई हैं कुछ वादियां। लिविंग इन दिस परफेक्ट वर्ल्ड इस परफेक्ट वर्ल्ड में रहकर नाइटिंगेल बहुत ही मधुर गीत, बहुत ही मीठे गीत गाती है। ओके, ब्यूटीफुल मस्ट बी द माउंटेन वेन सी कम एंड ब्राइट इन द फ्रूटफुल वैली द स्ट्रीम वेयर फ्रॉम ये लर्न योर सॉन्ग। कि ब्यूटीफुल मस्ट बी माउंटेन, वो पर्वत बहुत ही सुंदर होंगे, वेन सी यू कम, जहाँ से तुम आई हो, एंड ब्राइट एंड फ्रूटफुल वैली, और वाकई में वहाँ पर जो वैली होंगी, जो घाटियाँ होंगी, वो वहाँ पर जो वृक्ष होंगे घाटियों पर, वो सब फलों से लदे हुए होंगे। द स्ट्रीम वेयर फ्रॉम ये लर्न योर सॉन्ग, और वहाँ पे कुछ नदियों की धाराएं बह रही होंगी, कुछ झरने बह रहे होंगे जो कि पानी से भरे हुए होंगे, उनका पानी बहुत ही चमकीला होगा, और जहाँ से तुमने ये मधुर और मीठे गीत सीखे हैं। ओके, इन दैट परफेक्ट वर्ल्ड ऑल ऑब्जेक्ट्स ऑफ नेचर आर ब्यूटीफुल एंड बर्ड्स आर फुल ऑफ लाइट गिवन बाई स्टार। परफेक्ट वर्ल्ड में सारे ही ऑब्जेक्ट, प्रकृति की जितनी भी चीज़ें, वो बहुत सुंदर हैं, और जो जंगल हैं वो भी फुल ऑफ लाइट गिवन बाई स्टार, वो भी प्रकाश से भरे हुए हैं, और ये प्रकाश तारों के द्वारा मिलता है उन्हें। देयर इज नो ऑटम, या कोई भी पतझड़ नहीं है, ब्यूटीफुल फ्लावर्स हैं, ब्लूम द होल ईयर, बहुत ही सुंदर सुंदर फूल पूरे साल भर खिलते हैं, गिव स्वीट फ्रेग्रेंस, बड़ी मीठी खुशबू बिखेरते हैं। द पोएट विशेज टू विजिट दिस परफेक्ट वर्ल्ड, ही इमेजिन द परफेक्ट वर्ल्ड इंस्पायरिंग सॉन्ग्स ऑफ नाइटिंगेल। पोएट भी इस परफेक्ट वर्ल्ड में जाने की प्रार्थना करता है, इच्छा रखता है, और वो कल्पना करता है कि इस परफेक्ट वर्ल्ड में यही जो परफेक्ट वर्ड है नाइटिंगेल को गीत गाने के लिए प्रेरित करता होगा। ही होप्स टू बी ए स्वीट सिंगर, वो भी इच्छा करता है कि वो भी एक मीठा सिंगर बन जाए, इन द वर्ड ऑफ द नाइटिंगेल, बुलबुल की संगीत के क्षेत्र में। ओके, अब नेक्स्ट है पोइट ऑफ आयरनिक रियलिटी। रॉबर्ट ब्रिज इज ए पोइट ऑफ आयरनिक रियलिटी। इन नाइटिंगेल्स ही प्रेजेंट आयरनी व्हेन द नाइटिंगेल्स रिप्लाई दैट दे डू नॉट हैव इन इट। दे डू नॉट लिव इन ए परफेक्ट वर्ल्ड। इन देयर इम परफेक्ट वर्ल्ड ऑल माउंटेन्स आर बैरन एंड स्ट्रीम्स आर ड्राई। देयर सॉन्ग्स आर द एक्सप्रेशन ऑफ देयर अनफुलफिल्ड डिजायर। देयर हार्ट्स आर ऑलवेज फिल्ड विद सोरो प्रोड्यूस्ड बाई अनफुलफिल्ड डिजायर। द सोरो स्पॉइल्स देयर ड्रीम्स। ओके, देयर सॉन्ग्स एक्सप्रेस द डीप सोरो ऑफ देयर हार्ट्स। They have been weeping so long that the brightness of their eyes is lost. Sometimes they sing low and sometimes loud, but they fail in expressing the whole sorrow of their hearts. Nightingales suffer from a loneliness, for there is none to take part in their sorrow. They sing aloud to express their sorrow in their song that attracts the ears of men at night. It is the secret source of their sweet songs. When night is over, young lambs begin to jump in the meadow and birds twitter on the bough of tree in the month of May. It is the time when nightingales sleep and dreams while the noisy of morning welcome the dawn. Thus the sweetness.
ऑफ देयर सॉन्ग्स इज हिडन इन देयर मिजरेबल सोरो. ओके, अब नेक्स्ट है आपका पॉइंट, ए पोएटिक आर्टिस्ट. रॉबर्ट ब्रिज इज ए पोएटिक आर्टिस्ट. रॉबर्ट ब्रिज एक पोएटिक आर्टिस्ट के नाम से पुकारे जाते हैं. ही ड्रॉज लिवली वर्ल्ड पिक्चर ऑफ सेंसेस क्वालिटी. When he tells about the nightingale's supposed perfect world, a lively picture comes before us. In that perfect world, mountains are beautiful and streams are full of water. Their clean water looks bright. Their valleys are full of the tasteful fruit. Living in this perfect world, nightingales sing sweet song. Okay, beautiful must be the mountain whence you come, and bright in the fruitful valley the streams where from you learn your song. कि वो पर्वत, वो वादियाँ, वो घाटियाँ बहुत ही सुंदर होंगी जहाँ से नाइटिंगेल तुम्हारी हो, उन फलों की वादियों में से जहाँ फल ही फल होंगे, और जहाँ पे पानी की नदियाँ बह रही होंगी, झरने बह रहे होंगे, और तुमने वहीं से इतना प्यारा सा गीत गाना सीखा. ओके, कंक्लूजन. दस द रॉबर्ट ब्रिज इज ए ग्रेट पोइट ऑफ सिम्बोलिक एंड आयरनिक नेचर. ओके, थैंक यू फॉर वॉचिंग माई यूट्यूब चैनल. थैंक यू सो मच गाइज. नेक्स्ट टॉपिक होगा हमारा WB Yeats एज ए लिरिकल पोइट्स. थैंक यू.